तो फ्रेंड्स मेरा ये 65065 600 वाट का ये पावर सप्लाई, ये देख सकते हो 600 वाट का पावर सप्लाई। तो ये मेरा ठीक है, लेकिन ये वाला है जो है ये बिल्कुल नया है, लेकिन पावर पर लगाने के बाद ये टिक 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 करके साउंड आ रहा है। और ये जो लाइट है एलईडी है, थोड़े टाइम बाद ही ये ग्लो हो रहा है और ऐसे टिक टक टिक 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 आवाज़ आ रहा है और वोल्टेज कम आ रहा है, इसीलिए जो मेरा एम्पलीफायर है वो ऑन नहीं हो रहा है। तो इसको रिपेयर करने के लिए मैं सब कुछ चेक कर लिया है, पूरा जितना कंपोनेंट्स है वो सारी की सारी सब ठीक है। तो ये तो मेरा ठीक है। मैं एक बार आपको पावर पर लगा के दिखा देता हूँ कि ये देखिए दोस्तों, इसमें रेड लाइट जल रहा है एक चांस में, ये पूरा ठीक है, ठीक है। और लेकिन जब मैं इसमें पावर पर लगा रहा हूँ, अब देखिए इसको पावर पर लगाया, ये देखो लाइट कितना धीरे धीरे ग्लो हो रहा है ना। ये और टिक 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 करके ऐसे साउंड आ रहा है। मैं फिर से एक बार ऑफ करके आप लोगों को दिखा देता हूँ। इससे थोड़ा नॉइज आ रहा है ना। अब ये बंद हो गया। अभी भी ये लाइट जल रहा है, इस कैपेसिटर में अभी पावर है इसीलिए ये जल रहा है। अब धीरे धीरे ये लाइट बंद हो रहा है। तो मैं इसको फिर से एक बार पावर पर लगा देता हूँ। अब देखिए ये जो लाइट है ये टिक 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 जब साउंड आएगा ना, वैसा ही आप ये लाइट थोड़ा थोड़ा करके ग्लो होगा। देखिए ये देखिए टिक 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 करके ग्लो हो रहा है। तो ये मेरा पूरा दिमाग पूरा खा लिया है, इसको मैं रिपेयर ही नहीं कर पाया। लेकिन बहुत टाइम के बाद मुझे पता चला, मतलब मुझे याद आया कि इसमें एक जो है टेम्परेचर सेंसर है, ये है इसका टेम्परेचर सेंसर। ये इसका टेम्परेचर सेंसर है, ये 75 डिग्री सेल्सियस इसमें लिखा हुआ है। तो मुझे ये मैंने चेक नहीं किया, बाकी सारी कंपोनेंट्स चेक किया। इसका पीडब्ल्यूएम सेक्शन में भी एलईडी लगा के देखा, ये एलईडी भी ये टिक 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 कर रहा है, मतलब पीडब्ल्यूएम जो आउटपुट जो आ रहा है वही टिक टिक करके पीडब्ल्यूएम दे रहा है, इसीलिए जो आउटपुट मेरे को मिल रहा है मेन आउटपुट, तो ये थोड़ा थोड़ा करके आउटपुट आ रहा है। तो जब मैं इसको चेक किया तो ये बिल्कुल शॉर्ट दिखा रहा है। तो ये देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिएगा ये बिल्कुल शॉर्ट दिखा रहा है। लेकिन नए वाले में क्या है, नए में ये शॉर्ट नहीं आएगा। ये देखिए ये देखिए नए में ये शॉर्ट नहीं है ना, ये शॉर्ट नहीं है। तो तब मुझे ये समझ में आया कि ये जो पीडब्ल्यूएम जो आईसी है ये ऑन और ऑफ हो रहा है, इसके वजह से ये पावर सप्लाई मेरा चल नहीं रहा था। तो इसको मैं निकल देती हूँ। इसके देखिए सिर्फ इस एक टेम्परेचर सेंसर की वजह से जो मेरा पावर सप्लाई है पूरा बंद पड़ा हुआ था। हालांकि ये नया है, फिर भी नए में ही प्रॉब्लम आया। ये टेस्टिंग कर रहा था तभी ऐसा प्रॉब्लम आया। तो नए से ये प्रॉब्लम था, नए से ये प्रॉब्लम था। तो अब देखिए ये मैं हटा दिया है। अब मैं इसको पावर पर लगा देता हूँ। अब देखिए ये लाइट एक चांस में जलेगा। देखिए ये एक चांस में जल गया। अब कोई भी नॉइज़ भी नहीं आ रहा है, बिल्कुल भी नॉइज़ नहीं है। तो अगर आप लोगों को भी ऐसा प्रॉब्लम आए, ये आप रिपेयर कर सकते हो। और अगर दूसरा कुछ प्रॉब्लम आए तो फिर आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं आपको थोड़ा मदद कर सकता हूँ। अगर मेरे नॉलेज में हो तो फिर मैं आपको बता सकता हूँ।
तो दोस्तों ऐसा और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और ये जो मेरा पावर सप्लाई है, इससे मैं एक क्लास डी एम्पलीफायर बना रहा था, तो तब ये प्रॉब्लम आया था। और क्लास डी एम्पलीफायर देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।